क्या आपको पता है कि कुछ लोग सोने के बाद खर्राटे क्यों लेते हैं? नहीं तो चलिए जानते हैं। खर्राटों का कारण आमतौर पर गले के टिश्यूज का वाइब्रेशन होता है। इसके अलावा कई अन्य मुख्य कारण भी हैं। पहला, मोटापा। अधिक वजन होने से गले के टिश्यूज पर दबाव पड़ता है, जिससे खर्राटे आने की संभावना बढ़ जाती है। दूसरा, शराब का सेवन या नींद की गोलियां लेने से गले की मांसपेशियां ढीली हो जाती है, जिससे खर्राटे आ सकते हैं। तीसरा, स्लीप एपनिया। यह एक गंभीर स्थिति है जिसमें व्यक्ति को सोते समय बार बार सांस रुकने की समस्या होती है। स्लीप एपनिया खर्राटों का एक प्रमुख कारण हो सकता है। इन सब के अलावा नाक और गले का आकार भी खर्राटों का कारण हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही फैक्ट वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। राधे राधे।